कुछ दिन पहले हमने देखे थे इनके एग्स वगैरह देखे थे, तो आज हम देखते हैं इनकी क्या प्रोग्रेस है, क्या उन अंडों में से इन्होंने बच्चे वगैरह कोई निकाले हैं या नहीं निकाले। यहाँ पे तो हमें कोई बच्चा नहीं नज़र आ रहा। इसका मतलब है कि जो इन अंडों पे ये जो नहीं बैठ रही थी फीमेल, उस वजह से ये अंडे शायद ख़राब हो गए। अब इनके क्योंकि ये दिन तो पूरे हो चुके हैं, इन्होंने अभी तक बच्चे नहीं निकाले, तो हम ये इनका जो दूसरा था उसको देख लेते हैं कि उसकी क्या प्रोग्रेस है, क्या उसमें से भी बच्चे निकले हैं या अभी तक नहीं निकले। दोस्तों ये बड़ी परेशानी वाली बात है कि ये जो फीमेल है ये अपने अंडों पे नहीं बैठ रही। अब इसकी क्या वजह है ये मुझे समझ नहीं आ रही। और जो दूसरे हैं उसमें से भी अभी तक बच्चे बाहर नहीं आए। इनको दोस्तों उठा के देख लेते हैं कि इनके अंदर ये ख़राब हैं, ये अंडे सही हैं। ठीक हो गया, इसको लाइट के आगे करके चेक करते हैं। दोस्तों आप ये देख सकते हैं कि ये मैंने एग्स निकाले हैं। ये सारे के सारे जो एग्स हैं ना, ये मैंने लाइट में रख के इनको चेक किए हैं। ये सारे के सारे एग्स हैं जो ये ख़राब हो चुके हैं। अब ये फ़ीमेल अपने अंडों के ऊपर नहीं थी बैठ रही, तो ये अनफर्टाइल हो गए। तो हम इनको ना उठा के बाहर फेंक देते हैं ताकि ये दोबारा से ना नए अंडे दे सके। ये आप देख सकते हैं ये कितने अंडे हैं, 5 ये हैं, 6 7 और ये एक दूसरा ये टूटा हुआ अंडा है। ये 8 अंडे हैं। ठीक है, ये 8 अंडे ये हैं और इसके अंदर अभी 2 अंडे पड़े हुए हैं। इनको हम रहने देते हैं क्योंकि ये फर्टाइल हैं। हो सकता है कि ये फ़ीमेल इनके ऊपर बैठ जाए। अगर तो ये बैठ गई तो फिर तो हो सकता है ये बच्चे इनमें से निकल आएँ। अगर मज़ीद इन पे 2-4 दिन ये ना बैठी तो ये अंडे भी ख़राब हो जाएंगे। अब दोबारा से हम मटकी की तरफ आते हैं। जो मटकी के अंदर अंडे हैं उनको हम निकालते हैं आज। उनको निकाल के तो उनको देखते हैं कि वो फ़र्टाइल हैं या वो अनफर्टाइल हैं। अगर वो फ़र्टाइल हैं तो उनको रहने देंगे, अगर वो फ़र्टाइल नहीं है तो फिर उनको भी हम निकाल के बाहर रख देते हैं ताकि दूसरे जनाब अंडे वो दे सके। तो ये भी मैं एक एक करके इनको चेक करता हूँ, तो फिर मैं आपको बताता हूँ कि ये अनफर्टाइल हैं या फ़र्टाइल हैं। जी दोस्तों, तो ये आप देख सकते हैं ये तकरीबन 18 के करीब अंडे, ये दोनों मटकियों में अंडे पड़े हुए थे। ये दोनों ही तकरीबन सारे के सारे अंडे ख़राब हैं, अनफर्टाइल हैं। तो हमने इनको मटकियों से निकाल दिया ताकि ये दोबारा से फ्रेश अंडे दे के उन पे बैठें। ये दोस्तों ये यकीन करें बहुत दुख हो रहा है ये अंडे निकाल के। अगर इनमें से 15-16 बच्चे भी निकल आते तो आप देख सकते हैं कि ये इनकी प्रोग्रेस कहाँ तक चली जानी थी। बहरहाल जो अल्लाह की मर्ज़ी है, इसमें हम कुछ नहीं कर सकते। इनका एक और मसला होता है जावा का कि अगर इनको डिस्टर्ब करें तो ये अंडों पे नहीं बैठती हैं, क्योंकि बच्चे भी ऊपर छत पे आते रहते हैं, ऊपर खेलते रहते हैं, तो इस वजह से शायद ये डर गई हैं या क्या मसला हुआ है। आप दोस्तों ने भी मुझे कमेंट्स में बताना है कि इनका क्या हल किया जाए या क्या इलाज किया। ये जो अंडों पे बैठना ये छोड़ देती हैं, तो इन अंडों को हम बाहर निकाल लेते हैं। अब बाहर निकाल के तो फिर जनाब हम इनको फेंक देते हैं ताकि ये दोबारा से फ्रेश अंडे दे के उन पे बैठें। अच्छा, जो तीसरी मटकी हमारी रह गई थी, ये हम देख लेते हैं कि इसमें भी कोई एग्स वगैरह हैं या नहीं है। नहीं जी, ये आप देख सकते हैं घास वगैरह तो ये लेके गई हुई हैं, लेकिन इसके अंदर एग्स वगैरह अभी तक कोई नहीं है। ये देखें जी, ये दोनों भी मेरे लव बर्ड हैं, दोनों छोटे छोटे लव बर्ड हैं। आज हम क्या करने लगे जी? भाग रहे हैं। चलो जी, हमें कही दे दें, मैं अपने जनाब को लव बर्ड के वीडियो उठा के, तो ये जाली मैंने पकड़ लिया। इससे मैं इंशाल्लाह उनके जो चिक्स हैं उनको पकड़ूंगा, क्योंकि अगर मैं सीधा पकड़ूंगा जनाब तो वो बहुत ज़ोर से काटते हैं। तो इसमें पकड़ के हम ये जो छोटा केज है इसके अंदर डालेंगे। इसके अंदर डाल के फिर हम इसको दोबारा दूसरे केज में हम इसको शिफ्ट करेंगे। तो चलो जी, हम अपने लव बर्ड को पकड़ते हैं। जी, तो ये मेरे लव बर्ड्स हैं, ये चिक्स इधर बैठे हुए हैं। तो मैं 1 बाय 1 इनको पकड़ के तो छोटे केज में डालता हूँ, तो फिर इंशाल्लाह इनको ना दूसरे केज में हम शिफ्ट करते हैं। जी दोस्तों, ये मेरा लव बर्ड बाहर आ गया केज से, ये देखें आप। ठीक है, इसको मैंने अब पकड़ना है, तो इसको पकड़ के अब दोबारा मैंने उसको केज में छोड़ना है। ये
दरवाज़ा चूँकि खुला हुआ था तो ये उड़ के बाहर निकल आया। ठीक है, तो अभी मैं इसको पकड़ता हूँ, पकड़ के इसको फिर अंदर रखता हूँ। एक या दो हैं? दो हैं। एक है बेटा, दो हैं। दो बाहर आए हैं? हाँ, दो बाहर आए हैं। दरवाज़ा बंद रखना शान। मुझे तो लगता है एक ही बाहर आया हुआ है, दूसरा तो नहीं है, एक ही है बेटा बाहर, दो नहीं बाहर आए। वो दरवाज़ा बंद रखो, दरवाज़ा बंद रखो, वो उड़ के बाहर चला जाएगा। दरवाज़ा ऐसे पकड़ के रखो बेटा। जी, बाहर निकला है ना? हाँ, अभी देखते हैं, इसको पकड़ते हैं। हाँ हाँ, पकड़ने लगा हूँ बेटा, इसको पकड़ने लगा हूँ। हाँ? दो पैर निकले हुए हैं? नहीं बेटा, एक ही है। चलो एक को पकड़ते हैं ना, फिर हम देखते हैं दूसरा है कि नहीं है। है? पकड़ के रखो, शाबाश। दरवाज़ा नहीं खोलना आपने, वरना पैरट बाहर चला जाएगा। गुड बॉय। दोस्तों ये आप देख सकते हैं, ये बहुत ही ज़्यादा स्पीड में उड़ रहे हैं, ये इनको पकड़ना बड़ा ही मुश्किल है। तो बहरहाल जी मैं कोशिश करता हूँ पकड़ के, फिर इंशाल्लाह इसको केज में, ये देखें। काफ़ी गानदार है, कोई बात नहीं, अभी हम इसको पकड़ लेंगे, पकड़ के तो फिर हम इसको केज में छोड़ देंगे। जी दोस्तों, तो आखिरकार मैंने बड़ी मुश्किलों से, बड़ी कोशिशों से ये पकड़ा, बहुत ही मुश्किल से हाथ में आया, बड़ी ये हाथ ही नहीं था आ रहा, इतना तेज़ था ये। तो ये मेरे बच्चे अब ये कह रहे हैं कि हमने इसको हैंडी लगाना है। ये लगा लें जी आप हैंडी। कैसा है ये? अच्छे मशहूर है ये, आप देखें जी, इस तरफ आओ, इस तरफ देख रहा, काट ना ले, आपको काट भी लेता, आगे इसके हैंडी करे ना, ये काट लेता। तो जनाब ये हमने दूसरे जो मैंने इसको, ये पकड़ना बेटा, इसको उठाओ, पिंजरे को उठाओ, उठाओ। बस बस बस, ये इसको लग जाएगी। ये देखें दोस्तों, ये दूसरे भी मैंने, ये जो चार थे ये केज के अंदर ही थे, इनको मैंने पकड़ लिया, ये पांचवा मेरे हाथ में। अब इनको हम दूसरे में शिफ्ट कर, दर्द हो रही है, थक गए हो, रख दो नीचे, रख दो। जी दोस्तों, तो ये आप देख सकते हैं कि ये मैंने जो चिक्स हैं ये इस केज में मैंने शिफ्ट कर दिए हुए। ठीक हो गया। ये यहाँ पे भी एक चिक्स बैठा हुआ है। तो इसके अंदर पहले भी एक पेयर था, वो भी चिक्स ही था। इससे जो पहले जो ब्रीड थी उसके जो एक पेयर था वो मैंने इसके अंदर छोड़ा हुआ था। तो अब ये मैंने इसके अंदर छोड़ दिए हैं। इंशाल्लाह ये 2 से 3 महीनों में ये भी ब्रीडर पेयर बन जाएंगे, तो फिर इंशाल्लाह इनको हम दोबारा उसी केज में शिफ्ट कर देंगे ताकि ये अच्छी तरह से ब्रीड कर सकें। ये देख सकते हैं माशाल्लाह ये कितने हेल्दी हैं, ठीक है, और कितने प्यारे लग रहे हैं। जी दोस्तों, तो ये थी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरी ये आज की वीडियो पसंद आई होगी और मेरे बर्ड्स भी। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। दुआओं में याद रखिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।